हेलो दोस्तों, कैसे आप? स्वागत है एक बार फिर से आपका हिंद डिफेंस एकेडमी में। और इस चैनल में मेरा ये दूसरा चैनल है, फिर भी आप लोगों ने इतनी जल्दी इतना सपोर्ट करके काफ़ी आगे तक पहुंचा दिया। इसको ज़रा आगे तक करो, फिर 1 साल के अंदर अपनी एकेडमी हम खोल देंगे और उसके बाद आपको ट्रेनिंग देंगे वहाँ पे। तो अब बात करेंगे आज हम लोग कि किस तरीके से आपको 3 एक्सरसाइज रनिंग के पहले करनी है। आप अपनी स्पीड बढ़ाने के लिए, आप वार्म अप जो होता है आपका वो करने के लिए सारी चीज़ें आपकी क्लियर होंगी। सिर्फ 3 एक्सरसाइज। एक चीज़ याद रखो कि डाइट बहुत नेसेसरी है, आपकी डाइट बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, रितेश 7384 के नाम से आईडी है। मैं डाइट के बारे में हर घंटे वहाँ पे अपडेट करता रहता हूँ, ठीक है। और अब बात करते 3 एक्सरसाइज से बताऊँगा आपको। उसके पहले एक चीज़ बता दूँ, आपको स्ट्रेचिंग ज़रूर करनी है, ठीक है। तो आप स्ट्रेचिंग का थोड़ा सा वार्म अप देख लो, बाकी आप अपने हिसाब से कर लेना, ठीक है। बस आपको करना क्या है, आप जो भी स्ट्रेचिंग करते हो मुझे नहीं प्रॉब्लम है, जिस प्रकार करते हो कोई दिक्कत नहीं, आप करो, ठीक है। ठीक है, थोड़ा सा ये हो गया। उसके बाद कहीं पे भी दोनों पैर से ये हो गया, ठीक है। तो ये नॉर्मल स्ट्रेचिंग मैंने बता दिया, आप जिस हिसाब से करते हो आप अपने हिसाब से करना, ठीक है। अब एक्सरसाइज मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, कौन सी एक्सरसाइज आपको करनी है। सबसे पहली एक्सरसाइज देखो, सबसे पहली एक्सरसाइज आपको करनी है पैर खोलने की, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये बहुत बेस्ट एक्सरसाइज है। आपका जो भी रनिंग के लिए जो भी आपको दिक्कत आ रही है, सब दिक्कतें सॉल्व हो जाएंगी सिर्फ एक एक्सरसाइज से। आपको पैर स्ट्रेच करना है, ठीक है। घुटना आपके पंजे से आगे नहीं जाना चाहिए और ये पूरा नीचे, ये 1 2 3, आपकी इस पे बर्न फील होना चाहिए, जलनी चाहिए टांगे। 3 4 5 6 7। अगर पहला दिन है 5-5 करो, दूसरा दिन है 8 रेपिटेशन पे जा सकते हो दूसरे पैर से। 1 2 3 4। दोनों टांगों से आपको 5-5 एक्सरसाइज शुरुआत में अगर आप कर रहे हो तो 5-5 रेपिटेशन करनी है। धीरे धीरे आपकी आदत बन जाएगी तो इनको बढ़ाते जाना और इन्हीं से ही आपकी स्पीड बढ़ेगी, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। अब अगली एक्सरसाइज क्या करनी है, ये एक्सरसाइज आप तभी कर सकते हो जब आपका पेट टाइट हो, तोंद निकली कभी नहीं हो पाएगी। इसमें करना क्या है, बस ये एक्सरसाइज काम क्या कर रही है, ये एक्सरसाइज काम कर रही है ग्लूट्स पे, ठीक है, पीछे हैमस्ट्रिंग पे। तो आपका क्या हो रहा है, आपकी बॉडी में पेन जो होते हैं वो नहीं होंगे। और एक चीज ध्यान रखना, इसके ऊपर नहीं हिलाना है, सिर्फ पैर हिलने चाहिए। ये हो गई हमारी दूसरी एक्सरसाइज। दोनों पैरों से आपको 10-10 करने हैं। और हाँ, एक चीज और बता दूं, अगर आपसे नहीं हो रही है तो आप एक कोई ये पकड़ लो, यहां से कर सकते हो, ठीक है, ठीक। तो ये हो गई हमारी दूसरी एक्सरसाइज। अब बात करते हैं तीसरी एक्सरसाइज की। तो तीसरी एक्सरसाइज में क्या करना है, ये देखो, ये पैर ऊपर गया, ये आगे, ठीक। अब यहाँ से इस तरफ, एक तो यार ये केबल आवाज़ अच्छी लाने के लिए पाइपलाइन बिछानी पड़ जाती है, ठीक है। समझ तो गए होगे क्या करना है तीसरी एक्सरसाइज में। ये पैर ऊपर जितना हो सके, आगे आगे, ठीक। अभी लोअर यार फुल है तो इसलिए पूरा पैर ऊपर उठ नहीं रहा। आप लोग ध्यान रखना कि पैर आपका ये आना चाहिए वेस्ट से ऊपर, ये, और जितना आगे हो सके। आपको कम से कम 10-10 कदम ये चल जाओ दोनों पैर से, 10-10 कदम, बस उसके बाद रनिंग स्टार्ट कर सकते हो। तो ये टॉप 3 एक्सरसाइज थी। टॉप 3 ये एक्सरसाइज अगर आपने कर ली, ये एक्सरसाइज अगर आपने कर ली तो जाहिर सी बात है, ना आपका पैर दर्द होगा, ना आपकी बॉडी में किसी तरीके का पेन होगा, आप इजीली रेस कर पाओगे। चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दो। डेली वो वीडियोस लाऊंगा मैं, डेली पे वीडियो आने वाली है अब, कि आपकी रनिंग में तो इतना तगड़ा इंप्रूवमेंट होने वाला है कि बस आप हर चीज़ें, कोई भी रेस हो सब कर जाओगे, चाहे वो लड़के हों चाहे वो लड़कियां हों। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए राम राम, भारत माता की जय।